बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हम एक बहुत ही कमाल का कहवा बनाने लगे हैं जिसमें इस्तेमाल होगा कुश्ते शीरी। और कुश्ते शीरी दारचीनी के टुकड़ों की तरह इस तरह से एक लकड़ी की तरह फॉर्म में आपको पंसारी की दुकान से आसानी से मिल जाएगा। इसके बेपनाह फ़वाइद हैं जो हिकमत जानते हैं। दूसरी चीज़ है मुलट्ठी। मुलट्ठी आप जानते हैं आवाज़ साफ़ करने के लिए ये इसको चूसना, और इसके बहुत से फ़वाइद हैं। इसका कहवा भी बहुत कारआमद होता है। और तीसरी चीज़ है साबुत हल्दी आपने लेनी है, यानी पाउडर फॉर्म में नहीं लेनी, साबुत ही लेनी है। और इस हल्दी की अफादियत आप जानते हैं, और साबुत में ये होगा कि बग़ैर केमिकल की होगी। इन तीनों चीज़ों को हमने कहवा बनाना है, और कहवे के लिए हमने 1.5 कप पानी लेना है, और उसमें 20 ग्राम मुलट्ठी, 20 ग्राम कुश्ते शीरी और 10 ग्राम साबुत हल्दी के इस तरह पीस करके डाल देने हैं। और 1.5 मग जो है वो 1 मग रह जाएगा, तो इसको इस्तेमाल करना है। और इस्तेमाल के इसका फ़ायदा ये है कि ये इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है। वायरस है गले में कोई इन्फेक्शन है, नज़ला है, ज़ुकाम है, खांसी है, इन तमाम चीज़ों के लिए बहुत ही मुजर्रब है। और 100% इसके रिज़ल्ट हैं। आप जब इस्तेमाल करेंगे तो आप देखेंगे। और इसको इस्तेमाल करना है सोने से पहले 3 दिन सिर्फ आपने इसका इस्तेमाल करना है, तो आप इसके रिज़ल्ट देखेंगे। जिनको बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन और वायरस रहता है वो इस तरह से 3 दफ़ा इस्तेमाल करें, और इसी तरीके से इस्तेमाल उन्होंने करना है, तो इसके रिज़ल्ट वो जान जाएंगे। जितने भी लोगों को, बच्चों को भी इस्तेमाल करवा सकते हैं लेकिन थोड़ी मिकदार में, और बुज़ुर्ग और बाकी सब इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ज़रूर ट्राई कीजिएगा और फ़ीडबैक में बताइएगा कि आपको कैसी लगी। थैंक